सेल। ये समस्या है। पेपर तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। स्पून घुंघरू लगा हुआ है इसके अंदर। क्या बोला क्या बोला? पेन का चेन दो। कुछ किधर है हाँ कुछ भी समझ लो वही। मस्त जोक मारा ये हंस रहे हल्का ये क्या? अब हरामी हो बेटा। तो इस चैलेंज का विनर कोई भी नहीं है। What? Do follow and subscribe for more videos.